Actually, I had something important to share, which was really important. So I thought that it would be a good idea that we should discuss at a length about how to go about investing in general. This discussion is going to be helpful for a long period of time, because ultimately I think that investing is not stock picking. Many people think that picking up right stock is investing. I also used to think, mujhe bhi lagta tha ki stock pick kar liya to ho gaya, investing is done. But more I knew about market, more I realized that that's just 20% of investing. Most of it come from holding the stock. Unlike many people believe that ki profit book kar liya to fir wo apna ho gaya. I am not in that camp. And I would tell you that what is the basis of my confidence into the opposite of what generally people believe. Many people ask me on the group ki mujhe kaun si book padni chahiye. To maine bataya ki bhai ek hi book hai wo pad lo, wo jaise kisi ko spirituality samajhni hai to Gita agar wo pad leta hai to fir usko दर दर ठोकरें खाने की जरूरत नहीं है. द मोमेंट यू अंडरस्टैंड द जिस्ट ऑफ श्रीमद भगवद गीता तो आपको फिर सब कुछ पता हो जाता है इन अवे स्पिरिचुअलिटी के रेस्पेक्ट में. वैसे ही है इंटेलिजेंट इन्वेस्टर, आपने अगर पढ़ ली या समझ गया उसके एसेंस को, देन यू आर डन. देन आपको टीवी चैनल चला के देखने की जरूरत नहीं है कि ब्लूमबर्ग क्विंट पे क्या हो रहा है, एनडीटीवी प्रॉफिट पे कौन से प्रमोटर ने आके क्या बोला है, या कौन कॉल पे कौन 35% का गाइडेंस दे रहा है. ये सारी चीजें जो है वो इमेटेरियल हो जाती है वंस यू हैव अ फ्रेमवर्क. And that framework comes from reading. There is no shortcuts. वो ये नहीं है कि पड़ोस के ताऊ ने 35% CAGR generate किया है over last 20 years. So वो सही है. Because things are changing. Things are pretty dynamic. I mean that's the nature of the market. So we have to be dynamic. Dynamism आता कैसे है? आपको एक dynamic investor होना पड़ेगा in order to really beat and generate meaningful return over long time. So dynamism के लिए you have to bring stability. So investing में भी वैसे ही कोई ना कोई डिसिप्लिन आपको अक्वायर करना ही पड़ेगा. एंड सबसे इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन जो अक्वायर करनी है वो मेंटल डिसिप्लिन है. तो आज मैं उसी पे बात करूंगा कि कौन से मेंटल डिसिप्लिन पे हम लोगों को फोकस करना चाहिए. लेट्स स्टार्ट विद द साइकोलॉजी ऑफ मनी. सो साइकोलॉजी ऑफ मनी इज अ बुक जो मैंने पढ़ी है, बट आज मैं किसी और बुक से बात करूंगा और अपनी एक्सपीरियंस के बारे में बात करूंगा और कैसे आप उस एक्सपीरियंस को इंटरनलाइज करके आप भी एक डिसिप्लिन्ड फ्रेमवर्क बना सकते. वो डिसिप्लिन कैसे आए वही आज का टेक अवे होगा. अगर इफ आई कुड डू जस्टिस टू व्हाट आई हैव लर्न्ड फ्रॉम द मास्टर्स लाइक वॉरेन बफेट और चार्ली मंगर और यान कैसल एंड ऑल लाइक्स ऑफ दैट, उनसे जो भी मैंने सीखा है तो उसमें डिसिप्लिन ही सीखी है. वॉरेन बफेट तो वहां में बैठे हैं, उनको तो इंडिया के स्टॉक के बारे में कोई आइडिया नहीं, बट स्टिल ही इज माई टीचर. Why? Because ultimately it's not something which is related to India. It's something about the human nature itself. So the topic is psychology of money. It's a basically brief overview of behavior psychology, behavior finance. So एक समय मेरा interest भी था behavior finance में. अगर कोई सीखना चाहता है as a psychology as a topic behavior finance में तो एक बहुत ही अच्छी book है जिसका नाम है Thinking Fast and Slow by Kahneman Mann. उनको Nobel Award भी मिला था in somewhere around 2015 or so. First question I would like to ask you guys, since we are connected through Sadhan membership, so what difference you feel from Sadhan with others? Because I'm sure you would have kind of compared it. क्या अलग है जो हम लोग बिल्कुल ही अलग कर रहे हैं as a community? Anybody would like to volunteer who has seen? Hi, Nami. Ultimately, all communities are based out of cohesive understanding of each other. So, a community cannot thrive unless we try to understand each other. The idea of building Sadhan YouTube was different, and Sadhan community is different because Sadhan YouTube was like broadcasting, and where I had to say something that has been going. Thankfully, through that we got connected. But once I started thinking about building up a community, then the idea was to pass on the conviction that what I know through any community, through Telegram, maybe through learning management system, through YouTube also. Yeah, we have been trying to do our work and follow the process. Following a process sometimes become difficult. I have been trained to be an engineer for 4 years. So, कहीं ना कहीं विश्वास रहता है कि नहीं 2+2=4 होता है. If I know कि नहीं ये 5 की तरफ जा रहा है या 3 की तरफ जा रहा है, which many people will say कि नहीं ये तो 5 ही होता है. But I don't change my mind. If I am confident about 2 and 2, then it has to be 4. So it's just a holding it till it becomes 4. Again, you are talking about something which is behavioral. That is the topic today. You don't give up if you see that 2+2, somebody is saying 3. So how to do that and how to build up that temperament is something I would like to talk about today. Think most of the time vision gets clouded, so sometimes it's really important to have the clarity about the principles. So I really admire one great hedge fund manager who has the biggest
asset under management in the whole universe at present. And his name is Ray Dalio. And he has written a very wonderful book called Principles. He has written about his principles of life. वहीं पे था कि प्रिंसिपल तो होना चाहिए. ही बिकम द मोस्ट सक्सेसफुल हेज फंड मैनेजर बिकॉज ऑफ हिज प्रिंसिपल्स. ही एडमिट्स इट क्लियरली. वर्किंग विद फर्स्ट प्रिंसिपल ऑलवेज हेल्प्स. आई मीन इट ऑलवेज हेल्प्स यू नॉट कमिट द मिस्टेक्स. मोस्ट ऑफ टाइम ऑफ द इन्वेस्टिंग इज नॉट कमिटिंग मिस्टेक्स. आवर फेल्योर रेट इज वेरी लो बिकॉज वी डोंट चक अप द फर्स्ट प्रिंसिपल एट ऑल. आई मीन इफ फर्स्ट प्रिंसिपल इज सेइंग अस नो, वी से नो. आई विल टॉक अबाउट इट विद एन एग्जांपल टुडे. मैं यहाँ यही सीख रहा हूँ कि सोचना कैसे है. बिल्कुल टूल्स के साथ सिखाता हूँ. यहाँ पे आई विल बी मोस्टली टॉकिंग अबाउट द ओवर आर्किंग प्रिंसिपल टूडे. वॉट वुड बी द स्ट्रक्चर ऑफ द बिल्डिंग. वी मे नॉट बी टॉकिंग अबाउट ब्रिक बाई ब्रिक. But we talking today about the questions you mentioned ki is price pe kharida tha, ye price ho gaya to kya karna. I hope I will answer this question one for and all in today's presentation. So I worked around 3 hours on this presentation. Aaj morning mein maine presentation pe kaam karna shuru kiya. Then I thought ki batana kya hai, matlab psychology of money. To maine book nahi kholi, wo book ja karke jo maine padh rakhi thi pehle. I took up something else, something more interesting. I thought that whenever in doubt, go by the first principle. And first principle for investing and behavior psychology, I've learned from Warren Buffett. So I attended the Berkshire Hathaway University, literally. There is a book called the Berkshire Hathaway University. The वहाँ से मैं आज आपको बताऊंगा कि what he thinks about investing, literally how one has to operate. When you are in problem, then you have to think about first principle. So that's literally, everybody should learn that. जहाँ पे भी आपके जो भी गुरु हैं या मेंटर हैं, you should try to kind of follow him. He may or may not look right in right away, but maybe ultimately you will figure out that okay, he was talking sense. Because ek baar kisi ko respect diya hai aapne, to usko fir usi level pe rakho, matlab usko follow bhi karo. In the sense, if you say that okay, Amazon is a great company, then why it is great company? Because they operate on the first principle. World ki sabse badi successful companies are becoming bigger and bigger by following the first principle. You hear to Nvidia CEO, or he also operates on the first principle. So I don't know, in India we talk about many things, but we never say that 2 + 2 = 4 is genesis of all the knowledge. We have always more gyan than anybody else in the world. Aur shayad isiliye hum log itne confused hain. US mein kisi ko seekhna hai investing kaise seekhna hai, to wo Berkshire Hathaway ki annual letter padh leta hai to wo seekh jata hai. But India mein kya hai ki hamare paas time nahi hai. Hamare paas utne log, wo chacha batane wale hain, वो ये टिप बता रहा है कि ये कंपनी अच्छी है, वो कंपनी अच्छी है. हम कंपनी के बारे में बात कर जाते हैं, अपना एक जो बेसिक जो प्रिंसिपल है उस पर कभी फोकस ही नहीं करते. सो इन्वेस्टिंग आइडियाज बात करने के लिए तो आप लिफ्टमैन से भी डिस्कस कर सकते हो कि हाँ, राज इंडस्ट्री लेना है सर, बहुत अच्छा है, बजट में बहुत एलोकेशन हुआ है. वो भी बता सकता है. कभी बॉम्बे में तो आप ऑटो वाले से भी टिप्स ले सकते हैं. बट इट्स नॉट अबाउट दैट. वो टिप जो है शायद 2% बना भी दे, 10% भी बना दे, कभी मल्टीबैगर भी हो जाए, बट What's purpose it will serve? It will not serve a purpose until you hold it. I'm not demeaning anything said by somebody who is working as a liftman or working as a driver, but there has to be a process where we can put the idea across this lattice work of mental model, so to say, that हमारे पास कुछ rules होने चाहिए, कुछ principles होने चाहिए. Own principles ko we would like to apply it in our life, in our investing journey, and more we do, our portfolio will ultimately earn. When I was working with a company, with a large company organization, then I never felt that need before that. While working there, life was almost sorted. When you join from a kind of decent B school to a decent company, you get a decent salary, then you think that okay, life is almost sorted. But that's not the case mostly. So main apna experience share kar sakta hu about the first behavioral thing which I learned, which I have understood about money and life and about corporates and all, is something called boiling frog experiment. If you are a science teacher or somebody wants to kill a frog without getting his hand dirty, how he will kill the frog? If you have a saucepan and a gas stove, and if you would like to put that frog into that hot water, he will jump out of it. But how they go about it is, they fill the saucepan with the cold water, with the normal water, and then they put the frog in that saucepan, and they put that
सॉस पैन इंटू बर्नर, गैस बर्नर पे चढ़ा देते हैं, फिर धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ाते हैं। जब टेम्परेचर बढ़ने लगता है तब भी उसको पता नहीं चलता है, क्योंकि वो उस टेम्परेचर डिफरेंस को सेंस नहीं कर सकता है। वो फ्रॉक को लगता है कि ये टेम्परेचर तो ठीक है, अभी एक मिनट पहले भी इतना ही था। यू कैन नॉट सेंस दैट टेम्परेचर डिफरेंस, एंड इतना टेम्परेचर बढ़ जाता है कि 100 डिग्री 70 डिग्री पे द फ्रॉक गेट्स किल्ड। दिस फ्रॉक गेट्स किल्ड एंड दैट फ्रॉक इज जनरली द एम्प्लॉई हु इज वर्किंग हार्ड फॉर द ऑर्गेनाइजेशन। सो द मेंटल मॉडल टू टेक अवे इज दैट स्मॉल एंड ग्रेजुअल चेंज आर डिफिकल्ट टू नोटिस, और ये एक इन्वेस्टिंग प्रिंसिपल भी बन जाता है। जैसे हम लोगों ने जैस इंजीनियरिंग में इन्वेस्ट किया था, मैंने जब वीडियो भी बनाया था मैंने बोला था कि ये कंपाउंडर है, डे वन पे मैंने बोल दिया ये स्लो स्लो बढ़ेगा, बट इसको आइडेंटिफाई करना मुश्किल है क्योंकि ये इंक्रीमेंटली ग्रो कर रहा है, और आज देखो वो 4-5x हो गया विद इन 3 years। तो वो इतना ग्रेजुअली उसने इंक्रीज किया, जैसे सॉसपैन का वाटर जितना आप हीट कर रहे हो वैसे वैसे आपको पता भी नहीं चला, और एक्शन कंस्ट्रक्शन 10x हो गया, आपको पता भी नहीं चला, और जैस इंजीनियरिंग 5x हो गया। सो ये सारी चीजें ग्रेजुअली होती हैं। सो ये बॉइलिंग फ्रॉग एक्सपेरिमेंट ने मुझे ये नहीं सिखाया, वो मुझे अभी शायद मैं कह सकता हूँ कि ये उसके कारण ही मैं ये आपको बता पा रहा हूँ, बट दैट टाइम इट टॉट मी समथिंग एल्स। उस समय बॉइलिंग फ्रॉग एक्सपेरिमेंट से मुझे ये समझ में आया कि नहीं, मुझे कॉर्पोरेट वर्ल्ड से ये जॉब जो है बॉम्बे में जो फाइनेंस इंडस्ट्री की जॉब है उसमें कुछ रखा नहीं है, इन द सेंस दैट जॉब्स इज देयर टू सक एनर्जी आउट ऑफ यू एंड दे विल जस्ट गिव यू इनफ पे सो दैट यू कैन रिमेन इन द दैट ट्रेडमिल। आई वाज नॉट गोइंग एनीवेयर बिकॉज आई वाज अर्निंग समथिंग एंड आई वाज स्पेंडिंग देन एंड देयर, आई वाज सेविंग, बट उस सेविंग को मैंने चैनलाइज नहीं किया था टिल देन। Then I realized, nahin, I need to focus on investing. And that's how I started reading about Berkshire Hathaway and other books, jiske baare mein aaj main baat karunga. That's the short story about the frog. But as you guys have said that Sadhan membership is different from others, because ultimately as a membership, what I would like you to highlight is that anywhere, you just get an idea that, okay, NTPC is 100 rupees and this is the thesis. We hope it to be 200 and that's why we are buying. That's it. But the thesis had been prepared by somebody who job is to prepare thesis. He is not investing into it. So that's why on day one, it fails the test. Another first principle which I follow, skin in the game. That's you are reading a report which is prepared by somebody who has no skin in the game. जो वहाँ equity research analyst है उसको तो invest करना नहीं है, उसका तो day job है कि report निकालो NTPC पे, गेल पे, PFC पे report निकालो भाई, हर week report चाहिए। वैसे लोगों के research को अगर आप तवज्जो देंगे then it's not a way forward. So even though he writes an excellent report, but he will not be able to hold on to it because he is not there to answer you on why NTPC had a bad quarter, for example. The right to ask questions, which is there in Sadhan, that on this Ask Me Anything session, which happens every second weekend, you can ask me anything, and in Telegram also people can ask questions. So that right to ask questions is something which differentiates us. This right to ask question is something, a privilege which you have. The idea of Asking Me Anything questions session was that I can transfer my conviction to you guys. So because ultimately knowledge, agar main aapko de dun, that will not translate into conviction until you see that, okay, with the same knowledge, I am doing this. So that's why I want to remove that layer of ignorance, the wheel of ignorance between us, the Sadhan community. So whatever I know, I put it in the video, whatever I know, I put it in the presentation and then share it with you guys. So that you also have a similar conviction, but obviously you know that I'm talking sense sometimes, but still, you falter into on the behavioral part. So that's why aaj hum log kuch seekhenge, not from me. Agar aap mere se nahi seekh paye to chalo mere guru se seekho. That's the whole and soul of today's discussion, ki hum kya seekh sakte hain from the great investors. So the conviction what differentiates Sadhan, I feel there's a quote from Jake Prosser. He says that having deep conviction in what you own is the best bulwark against impatience pending investment returns. So he's saying that agar deep conviction nahi hai, then returns somehow are not there. Impatience is a enemy which will push out you to book profit. For example, bahut sare rules mujhe log bata karke chale jate hain ki main kya karta hu ji, ki agar 100 pe kharida 200 ho gaya, to agar maine 10 stock kharida tha, 10 stock ki cost mera 1000 tha, तो अगर वो 200 हो गया तो 5 स्टॉक की वैल्यू जो हो जाएगी वो 1000 हो जाएगी, तो मैं 1000 मार्केट से निकाल लेता हूँ और वो 1000 को मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है भैया। अगर वो वहाँ से 10x हो गया, आपका रिसर्च अच्छा था, तो फिर क्या हुआ, आप अगर 1,00,000 कमाते उसकी जगह आप सिर्फ और सिर्फ 50,000 कमा पाओगे, बिकॉज यू लेट गो 50,000 जस्ट फॉर द हेक ऑफ से 1,000। तो वो इम्पेशियंस जो है दैट इज द एनिमी ऑफ योर रिटर्न। हाउ यू वी गो अबाउट treating those problems, our investment strategy is built around
space. Any superiority in an investment process may will emerge with time. So patience is important. कोई भी investment process है वो successful तभी हो सकता है जब आप उसको patiently hold करते हो, उसको let it play out. अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो उसको लॉन्ग टर्म के लिए उसको होल्ड करो. लॉन्ग टर्म मतलब हैज टू बी अराउंड 2 to 3 years. पीपल आर टू फ्रेटफुल, दे वरी टू मच. सक्सेस मीन्स बीइंग पेशेंट बट आल्सो बीइंग एग्रेसिव व्हेन इट्स टाइम. दैट्स चार्ली मंगर हैज सेड. हाउ इट हैज शेप्ड आवर थिंकिंग प्रोसेस, हाउ इट हैज शेप्ड अस. तो जो पहला कोट था, पेशेंटली अगर किसी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी में इन्वेस्ट किया है, जैसे एफएल हमारे पास था, एक इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी है, एक थीसिस थी, 3 साल तक स्टॉक मूव नहीं किया बट वी आर नॉट सेलिंग इट आउट. सो एफएल इज अ पार्ट ऑफ मल्टीबैगर प्रोजेक्ट विच इज आवर कोर पोर्टफोलियो. द आइडिया बिहाइंड मल्टीबैगर प्रोजेक्ट इज दैट गिव इट टाइम, डोंट हैव टू बी इम्पेशेंट. सो दिस इज meant for some people who are good in holding things, good temperament है जिनके पास, जो थोड़ी सी चीजों पे है जो थोड़ा भी उल्टा पुल्टा होता है तो आप लूज आउट नहीं करते हो पेशेंस को, और या फिर अगर स्टॉक मूव नहीं करता है यू डोंट गेट impatient. सो दैट्स अ फिलोसफी थ्रू विच मल्टीबैगर प्रोजेक्ट वॉज बॉर्न. बट द सेकेंड आइडिया वॉज दैट सक्सेस मीन्स बींग वेरी पेशेंट, दैट्स राइट, बट एग्रेसिव when it's time. That is also important, equally important. कि patience तो होना है but aggressive भी होना है when it's time. So that's the idea behind Alpha Accelerator. When we think that okay, railway is a big thing, decadal theme, then we keep buying, we keep buying, and Jupiter is my highest allocation. Although ये core portfolio का हिस्सा नहीं है, but still I have Jupiter around more than 10% maximum. So most people cannot really understand how our investment philosophy is working because we are coming from two different worlds. One is the core portfolio, which is about patiently holding a good compounding story, and second is being aggressive when it's time. So that's the idea of Alpha Accelerator. So many traders feel that they are following the idea number 2, but chart ke basis pe jo aapka aggression hai wo 2 minute mein gayab ho sakta hai, because chart mein there's a liquidity has an angle to it. If some guy with a good amount of holding start selling, then chart will go for a toss, or something happens in the liquidity of the market, then also chart goes for a toss. And in many of the stocks which we own, charts don't exist. So trading is not the central idea of Alpha Accelerator. I just wanted to highlight that Alpha Accelerator, I also usually call it my trading portfolio, but it's not the trading which you have so far heard of, and it's not based out of technical charts and all. Although we look at technical charts, but for making entry and making exit, maybe that's all. And we had a very good healthy discussion with Shubham, our YouTube podcast, and I'm sure you would have watched it. And even though after this class, tomorrow, if you have time, then if somebody who has not seen that video, then definitely go and watch it, because that will help you grow as an investor. The technical analysis as a tool, you can use it. But again, philosophy is same. वहां पे भी आपको वो हेल्प करेगा टू बिकम अग्रेसिव व्हेन इट्स टाइम. वहां पे कुछ चार्ट में कुछ आप देख करके आप ऐसा सेंस ले सकते हो. मैं आपको फंडामेंटली ज्यादा बताता हूँ. वहां पे उन्होंने थोड़ा टेक्निकल पैरामीटर यूज करके बताया हुआ है, बट द कोर आइडिया रिमेन्स द सेम, दैट हाउ टू गो ऑन बोर्ड बिग ऑन अल्फा एक्सेलेटर एंड ऑल दोस थिंग्स यू कैन लर्न फ्रॉम दैट प्रेजेंटेशन. Before we go there, let's learn first what I am today dependent on is this book called University of Berkshire Hathaway. So University of Berkshire Hathaway is a very famous compendium of what Warren Buffett and Charlie Munger has written in your annual general meeting of Berkshire Hathaway. That's why this is titled as University of Berkshire Hathaway. So there are 30 plus years of lessons learned from Buffett and Charlie Munger. So what I have learned from this book, if Buffett were teaching at a business school, he would make it talkingly simple, that he just teach 2 things. One, बिजनेस को कैसे वैल्यू करना है, एंड सेकेंड इज हाउ टू थिंक अबाउट मार्केट फ्लक्चुएशन. अगेन, बिजनेस को कैसे वैल्यू करना है इज द बेसिक. उसके लिए आपको अकाउंटिंग की नॉलेज लगेगी, आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना आना चाहिए एंड ऑल दोस थिंग्स विच वी टीच एट मेंटरशिप प्रोग्राम एंड विच यू कैन लर्न थ्रू आवर वीडियो ऑल्सो, जहाँ पे हम लोग बताते हैं कि कैश फ्लो को कैसे देखा एंड ROIC को कैसे देखा. दोस थिंग्स आर अबाउट हाउ टू वैल्यू अ बिजनेस. बट आज मैं जिसकी बात कर रहा हूँ वो है हाउ टू थिंक अबाउट मार्केट फ्लक्चुएशन, विच आई थिंक इज अ बिगर डेविल टू टेम. मैंने एक बात की आज के डिस्कशन की शुरुआत में ही अबाउट द बुक कॉल्ड द इंटेलिजेंट इन्वेस्टर. सो इंटेलिजेंट इन्वेस्टर में जो मुझे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज लगी थी, जो टेक अवे है, जो मैंने वीडियो भी बनाया था एक 10 मिनट का, उसमें मैंने यही बताया था कि उसमें मिस्टर मार्केट का कॉन्सेप्ट बताया था बेंजामिन ग्राहम ने. तो मिस्टर मार्केट इज अ साइकोपैन, जो कभी किसी सेम शेयर के लिए उसके लिए 2000 कोट करेगा और कभी सेम शेयर को 500 रुपये में आपको बेचने के लिए आमादा हो जाएगा. तो वो
वैसा एक साइकोलॉजिकल कैरेक्टर है विच इज हु इज देयर टू सर्व यू एंड नॉट टू इन्फ्लुएंस यू, कि अब वो 2000 पे अगर वो चला गया तो आपके बेसिस पे डिसीजन मत लो, या 500 पे है तो नहीं कुछ तो पता है उनको जो हमें नहीं पता. दिस इज लाइक गेटिंग इन्फ्लुएंस्ड बाय मिस्टर मार्केट, कि स्टॉक नीचे है तो क्यों खरीदा. मैंने जैसे अभी 4 दिन को खरीदा, बहुत सारे स्टॉक खरीदे. कैश कॉल्स लेने के लिए यू नीड टू हैव डीपर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कि व्हाट इज गोइंग टू हैपन अबाउट इवेंट. अगर आपको वर्ल्ड कप के ऊपर कैश कॉल लेना है तो आप वर्ल्ड कप पे भी ले सकते हो कि हाँ वर्ल्ड कप इंडिया हार जाएगी तो मूड ऑफ होगा लोगों का तो वो बेचेंगे. दैट कुड बी ऑल्सो एन स्ट्रेटजी. सो यू हैव टू बी श्योर अबाउट द इवेंट मोर एंड देन यू कैन टेक कैश कॉल. सो कैश कॉल सक्सेसफुल तभी होते हैं व्हेन योर कॉल ऑन द, सो दैट इज अ गेम ऑफ probability and macro thing, macro factors. ऐसा नहीं है कि बहुत अगर volatile time चल रहा है तो उनका cash रखो, but it's so volatile. That's exactly I am going to talk to you कि this is opposite of what Benjamin Graham tells you. If you have to take cash calls, then you have to be a trader. First of all, cash call has to be taken when you are sure about two things. Either your portfolio कि मेरा portfolio नीचे गिरेगा तो मैं उसमें average round कर लूँगा. अगर उतना confident आपको on all the portfolio level, then you have to be in the market. Then you have to be either working in Motilal Oswal or Morgan Stanley. आपको पता है कि हाँ ये macro factor हो रहे हैं, थोड़ा आपको ज्यादा पता है market, तो आप cash call लो. I'll say go ahead, do that because that's your day job. कि आप FII से interact कर रहे हो. But I don't think anybody here is interacting with FIIs and their flows and it, at that level in that sense कि उसको कुछ extra पता हो और he can take that call. मार्केट इज देयर टू सर्व यू नॉट टू इन्फ्लुएंस यू. तो ये अगर मार्केट में फ्लक्चुएशन ज्यादा है तो मान लेते हैं वॉलेटिलिटी ज्यादा है तो विक्स इज एन इंडिकेटर, वॉलेटिलिटी इंडेक्स है वो एक इंडिकेटर है, वो कभी कभी देख लेना चाहिए, ठीक है उसमें कोई हार्म नहीं है. बट इफ यू ट्राई टू मेक इट द मेन डिसीजन बोर्ड पे आप उसको रख रहे हो देन दैट्स द प्रॉब्लम. सो दैट्स व्हाई आई सेड दैट द प्रॉब्लम आपको पता तब चलेगा कि आपने वो गलती की है जब व्हेन यू हैव बीन एक्सपोज्ड टू द एक्सट्रीम सिनेरियो. दैट्स व्हाई आस्क दिस क्वेश्चन कि 4 जून को क्या हुआ, कोई एक्सपीरियंस बताए. Because that's how some learning would come from you, that market is there to serve you. Serve you कैसे करते हैं, जैसे हम लोगों ने उस दिन बहुत buying की, थोड़ा 2-4% cash में जो रहता ही है तो उस दिन add on किया actually. उन stocks में गए जहाँ पे long term stories हैं और short term जहाँ पे profit थी वहां से shift करके long term story में गए. So that was a good day when quality stocks were available at bargain price. But bargain price पे थी तो market तो बोल रहा था कि Bajaj Finance भी खराब है उस दिन, तो यही बोल रहा था. उस दिन बोला था सारे स्टॉक गिर रहे हैं, बजाज फाइनेंस भी गिरा है. चलो इज ट्राइंग टू इन्फ्लुएंस यू कि नहीं, बजाज फाइनेंस इज नॉट अ गुड स्टॉक ऑन दैट डे बिकॉज इट हैज आल्सो फॉलन, ऑल माइटी हैज फॉलन एंड इंक्लूडिंग जैसे बजाज ऑटो, बजाज फाइनेंस, जो क्वालिटी नेम्स हैं. बट आपको उसको सेल नहीं करना है, दैट इज द डे टू एड. सो इट्स जस्ट अपोजिट ऑफ वॉट कॉमन सेंस सेज. इफ यू आर सेइंग दैट ओके मार्केट इतना टूटा कि बहुत बड़ा निफ्टी का लीडर जो है वो गिर गया, तो उसमें प्रॉब्लम है. ऐसा कुछ नहीं है, वो फिर उठ जाएगा, उसी तेजी से उठ जाएगा. तो जिस रेट से चीजें गिरती हैं उसी रेट से वापस उठती भी है. सो मार्केट से डरने वाली बात नहीं है. मार्केट फ्लक्चुएशंस को यू हैव टू बी हैप्पीली टेक इट ऑन बोर्ड. आई मीन आई वेलकम दिस काइंड ऑफ डेज. मैं वो 2 दिन तो मैं बहुत ही खुश था कि सारा चीज बार्गेन पे मिल रहा है. दिस इज एन अपॉर्चुनिटी टू सेलिब्रेट एक्चुअली व्हेन थिंग्स आर अवेलेबल चीप. द सेंट्रल आइडिया इज दैट यू हैव टू स्टे विद इन योर सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस. आपको पता होना चाहिए कि बजाज फाइनेंस इज अ गुड कंपनी. आपको 100 times पता होना चाहिए मोर देन मार्केट की नहीं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. सो दैट सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस हैज टू बी सीन एंड यू हैव टू फोकस ऑन वॉट इज मीनिंगफुल एंड सस्टेनेबल. सो जो मीनिंगफुल है साथ ही साथ सस्टेनेबल भी है. दैट्स हाउ यू काइंड ऑफ value a business, but we are not focused on valuing business. We are more focused on the other part, which is emotional stability. So, जो भी आप decision लो, that should give you an inner peace about your decisions. अगर आपको कोई peaceful नहीं लग रहा है, अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये stock मैंने खरीद करके you don't feel like buying it more, then you should stop there. So, you have to make a decision जो कि peaceful हो. ऐसा नहीं हो कि जस्ट किसी ने कहा और आपको कन्विक्शन नहीं है और आप उसको खरीद कर बैठ गए, उसमें आपने 20% एलोकेशन डाल दिया, यू विल लूज योर स्लीप. सो इट इज इम्पॉर्टेंट टू थिंक फॉर योर सेल्फ. सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग दैट माई पोर्टफोलियो इज देयर जस्ट फॉर अ गाइडेंस. आई विल टेल यू व्हाट आर द रूल्स विच यू कैन फॉलो, बट यू हैव टू थिंक फॉर योर सेल्फ. अल्टीमेटली साधन एक वैसा रिसर्च सर्विस नहीं है कि वो एक रिसर्च बता देता है कि हाँ ये टारगेट है, ये मीट हो गया, आप इनसे निकल जाओ, या फिर इतने पैसे बन गए, काम खत्म हो गया. यहाँ पे वो हम वो नहीं कर रहे हैं. वी आर ट्राइंग टू बिल्ड अ कम्युनिटी वेयर यू लर्न टू थिंक एंड थिंक फॉर योरसेल्फ. इसलिए डिसीजन मेकिंग अल्टीमेटली आपके पास ही है, कौन सा आपके सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस के पास है. अगर कोई आईटी में काम कर रहा है तो शायद वो एफएल और इंडिया मार्ट से ज्यादा रिलेट करेगा देन लेट्स से सिलचर टेक्नोलॉजी.
सो वो ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ कि अगर आप इलेक्ट्रिक बी कॉमर्स वाले हैं तो आपको शायद बजाज फाइनेंस ज्यादा समझ में आएगा. सो दैट्स द सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस एंड इट हैज टू बी एन इंडिविजुअल जर्नी. बफेट ऑल्सो सेज दैट हिज सीक्रेट मंत्र वॉज टू फोकस ओनली ऑन दोज थिंग दैट दे फिगर आउट. जो आपको समझ में आ रहा है उसी में इन्वेस्ट करो. पीटर लिंच ने भी यही बोला कि बाय समथिंग विच यू ऑलरेडी यूज. तो जो आपको समझ में आ रहा है, आपको अगर कोलगेट का पेस्ट यूज कर रहे हो तो कोलगेट खरीद दो, मतलब उसको आप सोचा जा सकता है. दैट वॉज पीटर लिंच अप्रोच. तो एटलीस्ट फेमिलियर होना जरूरी है कि आपको वो बिजनेस जो है के बारे में थोड़ा सा तो पता है एज ए यूजर. फोकस ऑन दोज थिंग्स. मुझे भी बहुत सारे नए नए आइडियाज बताए जाते हैं तो मैं उनपे कूद नहीं जाता हूँ क्योंकि उसके बारे में मुझे नहीं पता है तो मैं टाइम लगेगा मुझे उसको समझने में. फोकस ओनली ऑन दोज थिंग्स विच यू कैन फिगर आउट. बफेट ने उस बुक में बहुत इंटरेस्टिंग चीजें लिखी थी अबाउट मैरिज. ही सेड दैट गेटिंग द राइट स्पाउस इज एसेंशियल. ही टोल्ड द स्टोरी ऑफ अ मैन जिसने 20 साल तक परफेक्ट वुमेन की तलाश की जिसको वो शादी कर सके. Before he finally found her, but unfortunately for him, she was also looking for the perfect man. So ऐसा ही होता है कि हम लोग ढूंढते हैं कि perfect stock खरीद लें. Perfect stock ऐसा कुछ होता नहीं है. There is nothing, nobody is perfect, and we have to make decision basis imperfect information. So investing is the decision making game ultimately. That unless we start appreciating, ठीक है, अद्वैत को जब हमने invest किया था तो उसमें green hydrogen के बारे में उसने बस pilot project कर रहा था, वो किया भी नहीं था. उसको फिर उसने successfully complete किया, उसको नए गवर्नमेंट की स्कीम में उसे मिली, फिर उसका वापस जो उसका पुराना जो बिजनेस है ट्रांसमिशन का उसमें भी उसको ऑर्डर मिले. सो दीज वर इन्फॉर्मेशन विच वर नॉट देयर व्हेन वी इन्वेस्टेड इनटू दीज स्टॉक्स एंड दीज वर इम्परफेक्ट इन्फॉर्मेशन. मैंने बताया भी वीडियो में कि हाँ मुझे लग रहा है प्रमोटर बहुत अच्छा है बट देयर आर नो ट्रैक रिकॉर्ड. बट जो ट्रैक रिकॉर्ड मुझे दिखा उसके बेसिस पे मैंने डिसीजन लिया. तो इट वॉज जस्ट कनेक्टिंग द डॉट. बट Once you connect the dot and you see the proof कि नहीं इसके बाद अगर ये सही है तो ये होगा. अगर A plus B is C, then C plus A is equal to D. So ऐसे करके आपको A से B, B से C और C से D पे बढ़ना होता है. It's nothing कि आप सीधे A से D पे आप नहीं छलांग लगा सकते. So you have to treat those imperfect information as a tools. जैसे X plus Y is equal to 10, X can be 5, 5 plus 5 भी हो सकता है, 4 plus 6 भी हो सकता है. तो sometimes you don't even know कि वो 4 और 6 है या फिर 5 और 5 है, but you have to understand that ये 10 हो रहा है, इन दोनों का सम 10 हो रहा है, ये समझना जरूरी है rather than cribbing on कि नहीं x 5 है या 4 है या 6 है. Imperfect information को you have to accept it. आपको internalize करना पड़ेगा कि नहीं we are not living in a perfect world जहाँ पे information कितना भी fast हो जाए, आप Twitter पे रहो 24 घंटे, still you will not get the perfect information because वहां पे कोई जा ही नहीं रहा है, कोई स्कटलबट तो कर ही नहीं रहे हैं. सब लोग ट्विटर पे एक दूसरे की कॉपी कर रहे हैं कि हाँ ट्रेड कॉपी कर रहे हैं और उसके कारण एक बलूनिंग अप हो रहा है मार्केट में कि वो छोटी छोटी स्टोरीज उन्हीं दो तीन डॉट्स के बेसिस पे रिस्क बढ़ाई जा रही है और रिटेल इन्वेस्टर का पैसा जा रहा है. तो इस चक्कर में वो जहां पे आपको 10 डॉट पे एक डिसीजन बनाना था, आप 3 डॉट पे ही डिसीजन बना के स्टोरी बना के आपने आगे बढ़ा दी कहानी, उसके बाद उस पर किसी ने रिसर्च ही नहीं किया. सो बहुत सारी कच्ची स्टोरीज भी चल रही है, बहुत सारी ढंगी स्टोरीज जैसे अद्वैत सिलचर जैसी स्टोरी भी चलेंगी, बट आपको वो थोड़ा सा वो डॉट 3 डॉट पे डिसीजन नहीं लेना, आपको कम से कम 10 डॉट होना चाहिए. और वही मैं बताता हूँ ताकि आपको कन्विक्शन डेवलप हो. आई कैनॉट गो इनफाइनाइटली कि नहीं आपको सब कुछ पता होगा सिलचर के बारे में. वो कुछ चीजें बाद में पता चलेंगी. जैसे मुझे सिलचर के बारे में पता चला कि बाद में जब मैं इन्वेस्टेड हो चुका था कि सिलचर नाम कैसे आया. ये क्वेश्चन मुझे डे वन पे था कि सिलचर तो आसाम में है, ये गुजरात में कंपनी है, इसने सिलचर नाम रखा हुआ है. तो वो मेरा एक पजलिंग क्वेश्चन था. फिर बाद में मैंने कहीं पढ़ा कि शीला और चारू उनकी दो बेटियां हैं प्रमोटर की, तो उसके नाम पे उन्होंने सिलचर रखा हुआ. सो यू विल नेवर गेट द परफेक्ट इन्फॉर्मेशन ऑन डे वन, बट धीरे धीरे आप रहोगे उस गेम में तो आपको पता चल जाएगा. तो मे बी दिस मे नॉट बी द वेरी रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन, बट स्टिल यू गेट एन आंसर ऑफ अ क्वेश्चन विच वॉज देयर ऑन डे वन. सो बहुत बार कंपनी के नाम बताते हैं कि कंपनी कैसी सोचती है. जैसे जेन टेक्नोलॉजी है, तो जेन मतलब क्या होता है, तो उसके बारे में आप थोड़ा सा सोचोगे, देन यू विल थिंक अबाउट द मैनेजमेंट थॉट प्रोसेस एंड देन यू कैन थिंक अबाउट कि हाँ उसने ये नाम रखा है, उसने एक कंपनी ओन करता है और उसका नाम उसने जेन रखा है, तो उसमें कुछ तो होगा जो जेन टाइप का होगा. इफ यू अंडरस्टैंड जेन, देन यू कैन जेन वर्ड लिटरली, देन यू कैन अंडरस्टैंड मे बी जेन टेक्नोलॉजी बेटर देन रेस्ट ऑफ द मार्केट. सो दीज आर थिंग्स, स्मॉल स्मॉल थिंग्स, बट दीज आर इम्परफेक्ट इन्फॉर्मेशन एंड यू विल हैव टू एक्ट ऑन देम. कंटिन्यू ऑन द टॉपिक ऑफ मैरिज, ही सेड दैट लोअरिंग एक्सपेक्टेशन वॉज अ बेस्ट थिंग ही डिड. लोअरिंग एक्सपेक्टेशन, दूसरे से आशा अगर कम रखो तभी आपकी शादी हो सकती है. अगर आप परफेक्ट वुमेन को ढूंढते रहोगे तो वो भी परफेक्ट मैन ढूंढेगी, तो उस चक्कर में शादी नहीं होगी. ही सेड कि मैंने अपनी एक्सपेक्टेशन लोअर की, दैट्स हाउ आई गॉट मैरिड.
And my wife lowered her expectations so that Buffett would go belay. He said that I just lived up to the lower expectation. So even great like Warren Buffett is saying ki aap expectation ko match nahi kar sakte. To aapko thoda sa expectation tone down karna chahiye to have a meaningful discussion. That's one thing about marriages and expectations. And वैसे स्टॉक मार्केट से भी आपको अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है कि मैंने अभी तक सपोज पता नहीं कितने मल्टीबैगर बने हैं, मैं अगला स्टॉक मैं खरीदूंगा वो मल्टीबैगर ही हो, ऐसा एक्सपेक्टेशन नहीं रखना है. मतलब कभी भी हो सकता है कि वो -50 भी हो जाए, आपको उसके लिए भी तैयार रहना चाहिए. सो चार्ली मंगर, हु वाज द राइट हैंड ऑफ मिस्टर बफेट, ही सेड दैट लॉट्स ऑफ स्प्रेडशीट एंड फैंसी मैथ कैन लीड टू फॉल्स प्रिसीजन एंड वर्स डिसीजंस. बहुत बार लोग बोलते हैं कि वैल्यूएशन बहुत ज्यादा है तो कभी कभी डीसीएफ करना पड़ता है, डिस्काउंटेड कैश फ्लो ऑन स्प्रेडशीट. बट द मोमेंट इट गोज बियॉन्ड वन शीट तो फिर मैं स्टॉप कर देता हूँ कि नहीं इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करना है कोई चीजों को. एक सिंपल सा अगर बैक एनवेलप कैलकुलेशन में अगर हो रही है चीजें देन इट मेक्स सेंस. फैंसी मैथ से आपका फॉल्स प्रिसीजन होगा, आपको लगेगा कि आप सही पहुंच गए हो बट वो कभी होता नहीं है. एंड द डिसीजन क्वालिटी वुड वर्सन. इवन दो आई कैन डू डीसीएफ, आई हैव डन डीसीएफ एंड ऑल दोस थिंग्स फॉर जॉब, मैंने 5 साल 4 साल यही किया हुआ है, सो आई कैन डू इट डे इन डे आउट, उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है करने में. लेकिन वो डिसीजन मेकिंग में यूज नहीं कर सकता. और यही है मेरा एक्सपीरियंस था कि मैंने जब पहले वो कैश फ्लो, फ्री कैश फ्लो, सीएफए वगैरह वो सब करके एमबीए करके मैं जब आया मैदान में जब इन्वेस्टिंग के, तो मेरे से कोई सही डिसीजन हो ही नहीं रहा था. देन आई रियलाइज कि ये सब फॉल्स प्रिसीजन वाला गेम है, ये सब फैंसी मैथ से कुछ नहीं होने वाला है. वी हैव टू थिंक फ्रॉम द फर्स्ट प्रिंसिपल. दैट्स व्हाई आई स्टिक टू द आई एम स्टिल स्टक विद ऑल द फर्स्ट प्रिंसिपल व्हिच आई हैव लर्नड देयर बैक देन, क्योंकि वही फर्स्ट प्रिंसिपल फिल हेल्प ने मुझे हेल्प किया टू मेक मनी. सो उन्होंने बताया कि दे टीच द फैंसी मैथ इन बिजनेस स्कूल्स बिकॉज वेल दे गॉट टू डू समथिंग. ये तो एमबीए स्कूल्स में आईआईएम से पढ़ाने के लिए हैं ये चीजें कि भाई पढ़ा दो ताकि वो इंटरव्यू में जाके लोगों को इंप्रेस कर सके, अदरवाइज वो बेचारा कैसे जस्टिफाई करेंगे 20-20 लाख की कोर्स फी को. दैट्स व्हाट वॉरेन बफेट हैज नेवर लाइक्ड अबाउट हार्वर्ड्स एंड ऑल. हैविंग अ हार्वर्ड डिग्री वोंट हेल्प यू बिकम अ गुड इन्वेस्टर, आई कैन राइट दिस एनीवेयर. तो उन्होंने बताया कि दे टीच द फैंसी मैथ इन बिजनेस स्कूल्स बिकॉज वेल दे गॉट टू डू समथिंग. सो बफेट को भी कहा गया, ही ऑल्सो फेस प्रेशर कि भाई इंटरनेट स्टॉक्स खरीदो late 1990s में, तो ही रेफर टू इट एज अ सोशल प्रूफ और बैंड वैगन इफेक्ट. सब लोग खरीद रहे हैं, आप क्यों नहीं खरीद रहे हैं? सब लोग बाइक लेके उनके पास पहुंच गए कि सब लोग बहुत पैसे बना रहे हैं, आप नहीं बना रहे हो, आप क्या वॉरेन बफेट बने हो, वाई यू आर नॉट डूइंग इट. बर्कशायर एडवांटेज इज दैट दे डोंट हैव सच प्रेशर्स, वी जस्ट डोंट गिव अ डैम, ही जस्ट सेड दैट. This is what differentiates from Buffett to a normal investor. कि वो फिर वो peer pressure में आ जाता है कि नहीं वारी renewable अभी 2000% return हो गया, ये हो गया, आपको jump करने की क्या जरूरत है, आपके पास है ना action construction, 1000% return दिया ना उसने 3 साल में, sustainable है ना वो, वारी sustainable है क्या इस valuation पे. तो बहुत लोग तो वही पूछते रहते हैं, insulation इतना हो गया, ये Solex, Websol जो भी है वो सब इतने हो गए, इतने इतने हो गए, वो सब इंटरनेट बबल स्टॉक्स हैं जिनके बारे में बाद में कहा जाएगा, अभी आपको नहीं पता चलेगा. When you are in that gimmick, you are part of that play, तो आपको लगता नहीं है कि ये play है, but ultimately you have to see it from a different vantage point. आपको अपने level पे नहीं, ऊपर से जाके देखना होगा कि हो क्या रहा है actually. So things which are not sustainable, you should get away from. Don't give a damn about what is being discussed. Buffett has profoundly noted that to ignore what you know, to listen to someone else who doesn't know, doesn't make sense. तो इग्नोर मत करो जो यू ऑलरेडी नो. व्हाट यू ऑलरेडी नो इज एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट, एंड लिसनिंग टू समवन एल्स हु माइट नॉट नो एट ऑल उस पे फोकस नहीं करना है. टू इग्नोर व्हाट यू नो टू लिसन टू समवन एल्स हु डजंट नो डजंट मेक सेंस. देन थर्ड थिंग व्हिच आई हैव लर्न्ड फ्रॉम दिस बुक व्हिच वाज दैट वी हैव टू इग्नोर द नॉइज एंड फोकस ऑन द कोर कॉम्पिटेंस. मतलब कि जो पहले बताया वो दैट इज इम्पॉर्टेंट ऑल्सो कि कोर कॉम्पिटेंसी पे प्ले कर रहा है, इट मे नॉट बी माई कप ऑफ टी मे बी, बट आई हैव टू नो माई सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस. चार्ली मंगर का एक बहुत इंपॉर्टेंट कोट है, ही सेज कि सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस अगर आप डिफाइन नहीं कर पा रहे हो, इफ यू डोंट नो द बाउंड्रीज ऑफ योर कॉम्पिटेंस देन यू डोंट रियली हैव दैट कॉम्पिटेंस. और इसी की चीज को अगर मैं दूसरे एंगल से बोलूँ तो उन्होंने ये भी बोला था, एज ही वॉज अ लॉयर, वॉज अ सक्सेसफुल लॉयर, ही सेड कि I don't get into an argument until I know the other side of the argument better than the guy who is going to pitch to me about. जिसके अगेंस्ट मुझे डिफेंड करना है उसका आर्गुमेंट अगर मैं उससे ज्यादा जानता हूं तभी मैं उस बैटल में जाऊंगा.
So I have to see the thesis as well as antithesis. Then third thing which I've learned from this book, Buffett has said that if I live X number of years, I'll go through X number of recessions. But if I spent all my time guessing cycles, then Berkshire Hathaway would have been just a $15 a share. अभी ये पता नहीं कितने, $20,000 के रेंज में रहती है. तो ये $15 की होती. यू कांट डांस इन एंड आउट ऑफ बिजनेस बेस्ड ऑन फोरकास्ट. द सेम थिंग आई वाज टेलिंग यू अबाउट कि यू कैनॉट टेक जस्ट कैश इन कैश कॉल्स. यू कैनॉट कम इन एंड अंटिल यू आर वेरी श्योर यू आर गुड इन यू हैव अ हैबिट ऑफ मेकिंग इट एंड योर इट इज योर प्रोक्लिविटी. इट्स अ टर्म कॉल्ड प्रोक्लिविटी, यानी कि फ्लेयर जिसको बोलते हैं, साइकोलॉजिकल टर्म, मतलब नेचुरल टैलेंट यू कैन से. इफ यू आर proclaimed to made out that way and tab phir theek hai, you can dance in and dance out, but forecast ke basis pe it's not a wise idea to invest. So guessing cycles is something, it's a fool's job ki ye cycle acha aayega ye bura aayega, matlab bigger macro cycle we are talking about. So macro forecast pe zyada depend nahi hona chahiye ki china us mein war hoga, taiwan mein war hoga, ya wo sab cheez acquire kar lega china, ye main 2 saal se sun raha kuch nahi hua hai. तो उसके बेसिस पे आप ये पोजीशन ले सकते हो क्रूड का क्या होगा, थोड़ा बहुत वो मैक्रो फैक्टर्स को आप स्विंग कर सकते हो, बिकॉज क्रूड एंड ऑल यू कैन स्टिल फिगर इट आउट, बिकॉज क्रूड मार्केट में भी वहां पे लोग वैसे बैठे हैं, जैसे स्टॉक मार्केट एक वर्ल्ड है वैसे क्रूड मार्केट एक वर्ल्ड है, वहां के लोग उन न्यूज के बेसिस पे कुछ ना कुछ करते रहते हैं. बट यू कैनॉट टेक दैट मैक्रो फैक्टर इन टू योर स्टॉक सिलेक्शन. क्रूड एक लेवल है, वो स्टॉक मार्केट को थोड़ा सा डिफरेंशिएट चेंज करेगा, बट स्टॉक को इंडिविजुअली को कैसे करेगा उसको मैंने एक वीडियो में बताया भी था बहुत पहले कि क्रूड कहाँ का इनपुट है. तो उस तो वो आपको एक कनेक्शन बिल्ड करना पड़ेगा. इफ यू वांट टू प्ले दैट मैक्रो गेम देन यू हैव टू बी 100% श्योर अबाउट द कनेक्शंस बिटवीन, एंड जितने ज्यादा कनेक्शंस होंगे उतने ज्यादा गलत होने के चांसेस है, क्योंकि एक भी कनेक्शन अगर स्नैप आउट हुआ तो आपका इन्वेस्टमेंट थीसिस गोज फॉर अ टॉस. सो साइकिल के बेसिस पे यू शुड नॉट इन्वेस्ट, मैक्रो फैक्टर के बेसिस पे नहीं करना चाहिए. अल्टीमेटली ही इक्विप्ड अबाउट चार्ली मंगर. चार्ली मंगर ने उनको वॉरेन बफेट को एक समय बहुत पहले बोला था दैट इन द एंड यू विल सी इट माई वे बिकॉज यू आर स्मार्ट एंड आई एम राइट. सो ही सेड दैट यू विल फिगर इट आउट दैट आई एम राइट एंड यू आर स्मार्ट इनफ टू फाइंड इट आउट. इनिशियली इट मे लुक लाइक दैट ओके नो दिस इज नॉट फॉलोइंग द वॉट यू अंडरस्टैंड, बट आई नो दैट इफ यू गिव टाइम यू विल अंडरस्टैंड इट समडे, बिकॉज अल्टीमेटली वॉट ही इज टॉकिंग अबाउट इज आई टीच इन क्लास दैट क्वालिटी. समबडी हु इज अ मेंटी अंडरस्टैंड दिस कॉन्टेक्स्ट दैट वॉट चार्ली मंगर वॉज टेलिंग हिम टू डू विच बफेट वॉज इनिशियली नॉट अग्रींग, बट लेटर ऑन he understood it and he picked it up quite well. He excelled into it also. Charlie didn't say ki bhai main bol raha hu karo na, aisa nahi bola unhone. Charlie kaha theek hai, let's give it time, in the end you will see it my way because you are smart. So he is banking on the smartness of Buffett, which rightly so, he was smart enough, and Charlie was smart enough to know that he is the smartest person in the room, but Charlie was right. So that's why you have to kind of be calculative of who is speaking what. बहुत बार सोशल मीडिया पे लगता है कि नहीं इसकी थीसिस बहुत सही है, यू शुड गो एंड चेक द ट्रैक रिकॉर्ड, बंदा जो भी है जो बोल रहा है उसका क्या ट्रैक रिकॉर्ड है. आशा है आप लोग साधन के नए फॉर्मेट को पसंद कर रहे हैं जो है साधन पॉडकास्ट, जिसमें हम एक एक्सपर्ट के साथ एक लेंथ में डिस्कस करते हैं, सेक्टर को डीपली समझने की कोशिश करते हैं, सो दैट वी कैन क्रिएट मल्टीबैगर्स. एंड दिस एफर्ट मे लुक न्यू टू यू बट वी हैव बीन डूइंग इट फॉर साधन मेंबर्स. दोस्तों हम लोगों ने मई 2023 में 990 के प्राइस पे ये माइक्रो कैप में इन्वेस्ट किया था और आज इसकी प्राइस 6000 रुपीज हो चुकी है. मोर देन 6x का रिटर्न हम सभी को मिला है जिन्होंने इस स्टॉक को अर्ली आइडेंटिफाई किया था. और किसी स्टॉक को या थीम को अर्ली स्पॉट करना इज एन आर्ट, वी एट साधन प्रैक्टिस एवरी डे. इसीलिए मैं आपके साथ डिकोड करना चाहता हूँ क्या तरीका होता है एक मल्टीबैगर को अर्ली आइडेंटिफाई करने का. सिलचर टेक्नोलॉजी जो कि एक माइक्रो कैप है उसमें हम लोगों ने किस हद तक जाकर के ड्यू डिलीजेंस की और हमारा इन्वेस्टमेंट थीसिस क्या था. अगर आप चाहते हैं कि आप भी किसी स्टॉक में अर्ली पोजिशन बनाएं जो कि 4x 5x टाइप हो, जैसे हमने अद्वैत के बारे में बात की थी वो भी हम लोगों ने साधन मेंबर्स के साथ 400 के करीब डिस्कस किया था, आज वो प्राइस 1600 पे है. सो ये एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे अगर कोई सही टाइम पे समझ जाता है सेक्टर को देन वहाँ पे मल्टीबैगर बड़ी ही आसानी से बनाए जा सकते हैं. आपके सामने रेलवे सेक्टर का एग्जाम्पल है जो हम लोगों ने वीडियो के माध्यम से आपको बताया हुआ है दैट देयर आर मोर देन 5 मल्टीबैगर जस्ट फ्रॉम रेलवे सेक्टर, इंक्लूडिंग IRFC, जुपिटर वैगन लिमिटेड, टीटागढ़ वैगन लिमिटेड, टेक्समैको इंफ्रास्ट्रक्चर. रेलवे थीम डेकेडल थीम है और ट्रांसमिशन इज ऑल्सो डेकेडल थीम, सो दैट यू कैन डीपली अंडरस्टैंड द सेक्टर डायनेमिक्स एंड
the individual stock dynamics. By the way, on this theme, I would like to say that we are going to release a video on transmission theme, so stay tuned this weekend. दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर एक थम्स अप दे कमेंट में जाकर के, बिकॉज हम लोगों ने काफी डीप रिसर्च किया था सिल्चर के बारे में और ये कंपनी ऐसी है जो कॉन कॉल भी नहीं करती थी. तो अगर आपको भी ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है जो कॉन कॉल भी नहीं कर रही है बट यू वॉन्ट टू नो मोर अबाउट देम, देन हैविंग अ कम्युनिटी बेस्ड अप्रोच डेफिनेटली हेल्प्स. एंड दैट्स व्हाई वी एज अ पार्ट ऑफ साधन कुड फाइंड सिल्चर टेक्नोलॉजी, बिकॉज मेरे नेटवर्क में मेरे स्कटलबट में कुछ लोग थे जिन्होंने मुझे क्रिटिकल इनपुट दिया, इसके कारण मैं उसको बैकअप कर पाया व्हेन इट वाज लोली प्राइस एंड नोबडी वाज ट्रैकिंग इट, नो कॉन कॉल्स, नो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशंस. सो इस तरीके से हम लोग एक ज्वाइंट बेसिस पे एफर्ट लेते हैं इन साधन मेंबरशिप. सो इफ यू रियली वॉन्ट टू डेवलप दीज काइंड ऑफ डीपर इन्वेस्टिंग इनसाइट, then Sadhan membership is definitely an option you should explore, and the links are provided in the description. That's all for today. Please check our deeper discussions on power sectors including transmission and data center and technical analysis under Sadhan podcast. So if you have not yet checked out our podcast, then do check out the playlist here, the link I'm providing. Thanks for supporting us. Thank you.